चिड़िया अपने बच्चे को उड़ना सिखाती है, मगर जिद्दी बच्चा उसके साथ नहीं जाता है। उसकी माँ दुखी होकर चली जाती है। जब बच्चे को गलती का एहसास हुआ, चिड़ियों के झुंड में जाता है और खाने की कोशिश करता है, मगर वह खा नहीं पाता है। समुद्र की लहरें आने लगती है, सभी चिड़ियां वहां से भाग जाती हैं, मगर बच्चा भीग जाता है। लेकिन वह फिर समुद्र के किनारे जाता है, जहां उसे एक कीड़ा मिलता है। लहरें फिर से आने लगती है, तभी वह कीड़ा जमीन खोदकर अंदर चला जाता है। कीड़े को देखकर चिड़िया भी जमीन खोदकर अंदर चली जाती है और अंदर से कुछ खाने के लिए लाती होती है। निष्कर्ष, कुछ लोग ऐसे ही होते हैं जो दूसरों का देख देख कर कामयाबी हासिल कर लेते हैं।